Hello, Namaskar, and Assalamu Alaikum to all my friends and viewers of HD Goat Farms. ये हमारी KGF सीरीज़ सीज़न 2022 की 9th वीडियो है। जो बच्चा आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, इस बच्चे का नाम अधीरा है। माशाल्लाह से ब्यूटीफुल कलर कॉम्बिनेशन, बिग बॉडी फ्रेम, बेहद अग्रेसिव एंड सुपर एक्टिव अल्हम्दुलिल्लाह। ये बच्चा 8 दांत पे है, 40 प्लस इंच हाइट अल्हम्दुलिल्लाह, वेट 85-90 kg अप्रॉक्सीमेट। ये साल के लिए भी कुर्बानी के लायक बच्चा है और अगर इस बच्चे की भराई कर दी जाए तो नेक्स्ट ईयर के लिए तो आफत बनेगा इंशाअल्लाह। ये बच्चे के ओनर का नाम अब्दुल भाई है, मैं उनका नंबर डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। एट लास्ट, थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अल्लाह हाफिज़।